वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। टाइपिंग टेस्ट हमारा जारी है। अदनान अली हमें इस वक्त टेस्ट देने के लिए आए हैं। अदनान अली, कौन सा आपका सब्जेक्ट है? होम रो है। होम रो के ऊपर क्लिक कर दें। ये दिखा रहे हैं जी बोर्ड एक दफ़ा। चले ठीक है, हो गया है। होम रो के ऊपर क्लिक कर दें। यहाँ नीचे आप नॉर्मल की बजाय लॉन्ग पे आ जाएँ। अदनान अली, यस यस यस, शाबाश। हो गया, हुआ ही नहीं। ऊपर जाए, ऊपर जहाँ नॉर्मल लिखा है उसके ऊपर क्लिक करें, तीर पे नहीं, इधर इधर थोड़ा सा, यहाँ। यस जी जनाब, स्टार्ट कर दें। अगर आप रेडी हैं तो फिर शाबाश। ये स्टार्ट हो गई है जी टाइपिंग इसकी। अभी देखते हैं कि हमें अदनान अली क्या परफॉर्मेंस देते हैं। शाबाश अदनान। इन्हें जो है वो करीब से व्यू करें और इधर भी घुमा दिया करें जब बच्चे अपनी जो है वो, ताकि मुझे भी आना है इसमें कैसे। ठीक है, शाबाश बेटा, शाबाश। जी बिल्कुल, टाइपिंग जो है वो इसकी कंप्लीट हो गई है। अदनान अली की 29 वर्ड पर मिनट इनका स्कोर है। 2 मिनट और 8 सेकंड के अंदर बोर्ड कंप्लीट हुआ है। 26 गलतियाँ हुई थी, सारी गलतियाँ जो है वो ठीक कर ली गई हैं। ठीक है बेटा, शाबाशी आपकी हम नोट कर लेते हैं।